क्वेश्चन पेपर कंटेन्स फोर सेक्शन. सेक्शन ए हैज 24 क्वेश्चंस. हियर चॉइसेस गिवन अटेम्प्ट एनी 20. 24 गिवन अटेम्प्ट एनी 20. सेक्शन बी 22 क्वेश्चंस गिवन अटेम्प्ट एनी 18. सेक्शन सी 12 क्वेश्चंस केस बेस्ड अटेम्प्ट any 5. Section D contains 2 map-based questions. Attempt both the questions. Now listen carefully. All questions carry equal mark. Now listen the first part, A part. Attempt any 20 out of 24. ठीक है, A part में ऐसे लिखा है. But मे बी नॉट इन स्कूल, स्कूल में शायद च्वाइस नहीं भी दें, तो डिपेंड अपॉन द विश. इतना तो कर ही सकते हैं कि आप बेटर पढ़ो. और आप देखना आपको ये क्वेश्चन आते हैं. हु अमंग द फॉलोइंग वाज द फाउंडर ऑफ यंग यूरोप अंडरग्राउंड सीक्रेट सोसाइटी इन बर्ने. गैरिबाल्डी, मेजनी, कैवूर, ऑटोवन बिस्मार्क. मेजनी. Now listen carefully. Which of the following was the result of the Act of Union 1707? Now listen carefully. Unification of Germany, unification of the Kingdom of Great Britain, unification of Italy, unification of Vietnam. Very good. Unification of the Kingdom of Great Britain. Next. It was collision of Prussian states formed to manage political alliances. Its aim was to bind. Identify the correct statement with, मैंने क्वेश्चन बोला नहीं, बाय मिस्टेक. Identify the correct statement with regard to the sovereign from the following options. Now listen. It was a collision of Prussian states formed to manage political alliances. Next. Its aim was to bind the Prussia politically into an association. It was custom union at the initiative of Prussia. It helped to awaken and raise national sentiments in Europe. Very good. It was custom union at the initiative of Prussia. Ye wali option correct hui. Next, which of the following countries were involved in the three wars with Prussia and ended with the victory and unification of Germany? Listen carefully. Bismarck ki three wars pata hai na, wo puchi hui hai isme. Question ko sirf ghuma diya. Hum aise karte hain ki three wars, Bismarck won three wars. You know ke kis kis ke saath hui thi. Listen the form of the question again. Which of the following countries were involved in three wars with Prussia? To Prussia ke saath Bismarck was the chief minister of Prussia. To three wars Bismarck ki hai na, ye question hai. अब ध्यान से सुनना. ऑस्ट्रिया, पोलैंड, फ्रांस. ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, फ्रांस. ऑस्ट्रिया, टर्की, फ्रांस. ऑस्ट्रिया, इंग्लैंड, फ्रांस. वेरी गुड. ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, क्योंकि बिस्मार्क फोर थ्री वाज. देखो मैंने बोला था ना, ऐसे वाले क्वेश्चन होंगे कंफ्यूज करने वाले. हर एक में ऑस्ट्रिया और फ्रांस है, सिर्फ एक ऑप्शन चेंज कर रहे हैं वो, तो कंफ्यूज करने के लिए कि बच्चे को लगे ऑस्ट्रिया फ्रांस तो है ही है, शायद टर्की ना हो. तो अगर आपने ध्यान से वो पढ़ा हुआ है, देन यू विल राइट द करेक्ट आंसर. ऑस्ट्रिया, डेनमार्क एंड बिस्मार्क फोर थ्री वाज ना विद ऑस्ट्रिया. फर्स्ट ही डिक्लेयर्ड वार अगेंस्ट ऑस्ट्रिया, सेकंड ही डिक्लेयर्ड वार अगेंस्ट डेनमार्क, एंड थर्ड फ्रांस, जिसे कि कहा गया है फ्रेंको प्रशियन वॉर. तो इस वे से ध्यान से क्वेश्चन को सुनना है, देन यू कैन डू, अदरवाइज नो. नेक्स्ट इज आइडेंटिफाई the ideology under which
People demanded freedom of markets in early 19th century Europe. Listen, romanticism, liberal, किसमें पढ़ा था freedom of market is given, ध्यान से सुनना. Economic field पढ़ा था कहीं पे, ध्यान से सुनना. Romanticism, liberalism, socialism, rationalism. Liberalism, liberalism में हम खुद ही कहते हैं कि political field, economic field, social field. इकोनॉमिक फील्ड में हम खुद कहते हैं फ्रीडम ऑफ ट्रेड वाज गिवन, फ्रीडम ऑफ मार्केट वाज गिवन, पता है ना. नेक्स्ट, चूज द करेक्टली मैच्ड पेयर अबाउट, ये ज्योग्राफी का है तो सर विल डिस्कस, वेट, ज्योग्राफी का है ना, मैं आगे जाके अपने करवाती हूँ. यस, नाउ लिसन फ्रॉम हियर. विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज adopted majoritarianism in their constitution, adopted majoritarianism. Now listen, Nepal, India, Sri Lanka, Bangladesh, Sri Lanka. Next is, identify the significant reason of power sharing from the following reason options. Now listen, reduce socio-economic conflicts. Next, provide ethnic cultural development. आप power sharing को ध्यान में ले आओ. आपको अपने आप first point जो है ना उसको दिमाग में ले आना, आपको एक मिनट में आंसर आएगा. फिर allows people to enjoy specific rights. Restrict supremacy of one party, which is correct. A, very good. Reduces the chances of conflicts between the people of different social groups. हम कहते नहीं है. Reduces socio-economic conflicts. Next is, apart from central and state government, Belgium has a third kind of government as well. Identify the third kind of government from the following options. Listen carefully. Democratic government, socialist government, community government, liberal, community government. Which of the following countries is an example of coming together federation? Coming together की आपने बतानी है, ध्यान से सुनना. इसमें से आप select करना coming together की कौन सी है, ठीक है. India, Sri Lanka, USA, Belgium. Coming together की example बताओ. Very good. जिसने USA बोला है, it's correct. क्योंकि holding की दो दी हुई है, India and Belgium. तो मैंने पूछा है कमिंग की इसमें से कौन सी कंट्री एग्जांपल है. यूएसए इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, व्हाई इज पावर शेयर्ड अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट कॉल्ड अ हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर. आइडेंटिफाई द करेक्ट रीजन. नाउ लिसन, इट गिव्स जुडिशरी मोर पावर देन लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव. ऐसा तो था ही नहीं वहां पे. It allows different organs of the government to be placed at same level. Next, it gives representation to different ideologies at political level. It influences and coordinates in the decision making process. Very good. क्योंकि हम कहते हैं, खुद ही तो कहते हैं, powers are balanced. तो उन्होंने इस लाइन को इस वे से लिख दिया है. इट अलोस डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट टू बी प्लेस्ड एट सेम लेवल. सेम लेवल है ना, बिकॉज देयर पावर्स आर बैलेंस्ड. हम खुद ही तो कहते हैं पावर्स आर बैलेंस्ड, तो बैलेंस के साथ यही लाइन मैच करेगी ना. नेक्स्ट इज, इन इंडिया फेडरल सिस्टम सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट हैव द पावर टू लेजिस्लेट on all those subjects which are included in the. Now listen carefully. मैंने central and state government दोनों का बोला, जिसमें वो दोनों law बनाते हैं. Question समझ आया ना, जिसमें central and state दोनों ही power दोनों के पास रहती है. Listen, union list, state list, concurrent list, residuary powers. क्योंकि concurrent में हम खुद ही कहते हैं both make laws, but if clashes occur laws made by center prevails. इसको change करके भी तो दिया जा सकता है.
दोनों ही लॉ बनाते हैं तो किसके लॉ प्रिवेल करते हैं? सेंट्रल. नेक्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स ऑफ इंडिया इंजॉय स्पेशल पावर अंडर आर्टिकल, ये तो बिना ऑप्शन के ही आंसर आ रहे होंगे, 371 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. नागालैंड, राजस्थान, पंजाब, तमिलनाडु. कहां पे कल्चर बेस्ड स्टेट थी पहचानो? नागालैंड. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स ऑफ इंडिया एंजॉय स्पेशल पावर्स अंडर आर्टिकल 371 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, क्योंकि वो लिंग्विस्टिक भी नहीं बनी पता है ना. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जाम्पल, ये ज्योग्राफी आ गई, वेट, इकोनॉमिक्स. फॉलिंग इमेज इज द पर्सोनिफिकेशन ऑफ जर्मनी कॉमनली एसोसिएटेड विद रोमांटिक एरा एंड द रेवोल्यूशन ऑफ 1848. आइडेंटिफाई इट्स नेम फ्रॉम अमंग द फॉलोइंग ऑप्शंस, ये देख लो आपको फ्रेडरिक्स, ये देख लो फर्स्ट इमेज जो दिया हुआ है. अब आप बताना ये आपको पता है कौन है, ठीक है? आप बताना मैरियन है, जर्मेनी है, लॉ इटैलिया है, फिलिप वियट है. जर्मेनी, आप सबको बताना ये जर्मेनी है. मैरियन तो कॉकेट पहने हुए दिखाई है, बताना. नेक्स्ट, विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट वाले क्वेश्चन आप नहीं देखोगे. विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट मीन्स ब्लाइंड जो होते हैं उनके क्वेश्चंस वो नहीं करने होते, पता है ना, उनको नहीं आप देखोगे. लिखो आता है दीज क्वेश्चंस आर फॉर विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स, तो आप नहीं करोगे. नेक्स्ट इज, अब ध्यान से सुनो, ये सारे विजुअली इम्पेयर्ड के हैं, ठीक है? पर इसके एक बार हम वैसे प्रैक्टिस कर लेते हैं. मैं आपको बता रही हूँ विजुअली इम्पेयर्ड वाले आप नहीं करोगे, ब्लाइंड सेक्शन के लिए होते हैं. विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स वाले क्वेश्चन फॉर ब्लाइंड, ब्लाइंड वाले होते हैं, ठीक है? आप नहीं करोगे. नो लिसन, प्रैक्टिस के लिए मैं बोल देती हूँ. फर्स्ट इज आइडेंटिफाई द नेम ऑफ द प्रशियन किंग, आइडेंटिफाई द नेम ऑफ द प्रशियन किंग हु वाज प्रोक्लेम्ड जर्मन एम्परर इन अ सेरेमनी हेल्ड एट वर्सेल्स. कौन था? मैंने नहीं थी ऑप्शन, आप ऐसे बताओ. एम्परर ऑफ जर्मनी, वेरी बैड. विलियम वन, विलियम टू, हेनरी सेवन, लुइस फोर. विलियम वन बिकेम द एम्परर ऑफ होल जर्मनी आफ्टर इट्स यूनिफिकेशन. विक्टर इमैनुअल टू बिकेम द एम्परर ऑफ होल इटली आफ्टर इट्स यूनिफिकेशन. अर्लियर विलियम फोर रिफ्यूज टू बिकम द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ जर्मनी, ही वॉज रूलर ऑफ प्रशिया ड्यूरिंग द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, बट ड्यूरिंग द यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी विलियम वन वॉज द रूलर एंड ही बिकेम द एम्परर आफ्टर इट्स यूनिफिकेशन. विलियम वन. विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन इज करेक्ट अबाउट बल्कन नेशनलिज्म? नो लिसन, Balkan region became part of conflict because of the Ottoman Empire. Region comprised of ethnic groups included Greeks, Serbs, Montenegro, etc. British and ethnic nationalities struggled on to establish their identity. Ab options mein pucha hua hai, first and second, second and third, only second, only two. Very good. First and second. Because first में बताया हुआ है part of conflict because, क्योंकि वहां पे Ottoman Empire का rule था. Second, हम खुद ही कहते हैं कि वहां की, हम बताते हैं कि different regions comprises different regions such as Montenegro, ये सब बताए उन्होंने, ग्रीस, ठीक है, ये सारे. तो first and second both are true. Why were weavers in Silesia revolted against the contractors
इन 1845 आइडेंटिफाई द एप्रोप्रिएट रीजन फ्रॉम द फॉलोइंग ऑप्शंस. कॉन्ट्रैक्टर डिड नॉट पे देयर ड्यूज. नेक्स्ट, कॉन्ट्रैक्टर अपॉइंटेड फ्यू ऑन हाई पोस्ट. कुछ वीवर्स को हाई पोस्ट दे दी थी क्या उसने? कॉन्ट्रैक्टर यूज्ड गवर्नमेंट पॉलिसीज. क्या वो गवर्नमेंट पॉलिसीज को फॉलो कर रहा था? नेक्स्ट, कॉन्ट्रैक्टर गेव देम लोन्स फर्स्ट. उसने उनको उनके ड्यूज नहीं दिए थे. लोअर्ड द प्राइजेस. कॉन्ट्रैक्टर लोअर्ड द प्राइजेस. यस दिव्यांश, व्हाट्स द प्रॉब्लम? दिव्यांश, आई हैव अनम्यूटेड यू. दिव्यांश, आई हैव अनम्यूटेड यू. व्हाट्स द प्रॉब्लम? अनम्यूट योर सेल्फ. ओके, बाय मिस्टेक होएगा फिर. नेक्स्ट इज, नाउ लिसन केयरफुली. आइडेंटिफाई द मेजर एस्पेक्ट्स. लिसन केयरफुली. आइडेंटिफाई द मेजर एस्पेक्ट्स दैट हेल्प्ड इन द फॉर्मेशन ऑफ द नेशन इन ब्रिटेन. नाउ लिसन केयरफुली. In 1688, Monarch of Britain fought war with England. Listen next. Parliament through a bloodless revolution seized power from the monarchy. Next, British nation was formed as a result of war and with the Ireland and Wales. Formation of nation state in Britain was a result of many revolts. Very good. Bloodless revolt. हम glorious कहते हैं जिसे. Glorious revolution occurred in Britain. Glorious means, मैं खुद ही तो कितनी बार हम कहते हैं कि it was, there was no bloodshed, no war, UK was unified. वहां की monarchy ने अपनी powers किसको दे दी थी? In a peaceful manner. To Parliament. Monarchy gave its powers to Parliament in a peaceful way. There was no bloodshed, no war. तो यही तो वो पूछ रहे हैं. Next, ये geography आ गई. Wait, yes, match. एक मिनट, assertion reason वाले हैं. Wait, consider the following statement of power sharing and select the answer using the codes given below. Power sharing ki baat kar rahi hu main. It is good for democracy. It creates harmony in different groups. It brings transparency in the governance. It brings socio political competition among parties. Ab aap batana. A option is 1, 2 and 3. फिर है सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ. फिर है फर्स्ट, 3 and 4. फिर है 1, 2 and 4, which is correct. एक मिनट, मैं फिर बोलती हूँ, आपको पता चल जाएगा. इट इज गुड फॉर डेमोक्रेसी. पावर शेयरिंग इज गुड फॉर डेमोक्रेसी, है ना? गुड. एक, वन तो होगी. फिर हम कहते हैं इट क्रिएट्स हार्मनी इन डिफरेंट ग्रुप्स. यस, पीपल ऑफ डाइवर्स ग्रुप कैन लिव टूगेदर इन अ पीसफुल मैनर. ना, अगर गवर्नमेंट पावर शेयर करेगी तो पीपल ऑफ डाइवर्स ग्रुप कैन लिव टुगेदर इन अ पीसफुल वे. हम खुद ही कहते हैं. नेक्स्ट, अब मैं कह रही हूँ इट ब्रिंग्स ट्रांसपेरेंसी. पीपल आर फुल राइट टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट. इट ब्रिंग्स सोशियो पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन. यहाँ पे पार्टीज का कॉम्पिटिशन तो इसके साथ कोई मैच नहीं करता, वो तो पोलिटिकल पार्टीज की बात है. इट मीन्स फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड ऑप्शन तीनों करेक्ट है. पार्टीज वाला इसमें नहीं आएगा. नेक्स्ट, हाउ जुडिशरी एक्ट्स एज अम्पायर इन फेडरल नेशन. लिसन, जुडिशरी रूल्स ओवर सेंटर एंड स्टेट. सेंटर एंड जुडिशरी वर्क कोलेक्टिवली. नेक्स्ट, कोर्ट्स कैन चेंज स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. नेक्स्ट, कोर्ट्स यूज द पावर टू इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. बताओ इसमें से हम क्या कहते होते हैं? कोर्ट कैन डैश द कॉन्स्टिट्यूशन. कोर्ट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. क्या, एक मिनट, कोर्ट जुडिशरी का सेंटर पे रूल कर रही है? नो. फिर सेंटर एंड जुडिशरी रूल कर रहे हैं? नो. फिर मैं कह रही हूँ कोर्ट कैन चेंज स्ट्रक्चर ऑफ कोर्ट. क्या कॉन्स्टिट्यूशन को ही चेंज कर देती है? नो, बट इट कैन इंटरप्रेट द
So it means fourth option is correct. Next is, two statements are given below as assertion and reasoning. Read the statement, choose the correct answer. Dhyan se sunna. Sri Lanka adopted Sinhala as the only official language of the state. Second reason jo hai, government of Sri Lanka wanted to foster their culture, language and religion. Batao. Batao. Dono hi true hai, itna to pata chal gaya na? क्या आर उसका करेक्ट ऑप्शन आर आर इज द रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एजर्शन बन रही है तो आप क्यों नहीं बता रहे बी ऑप्शन करेक्ट अब मैं सारी ऑप्शन थोड़ा बोलूंगी यू नो इट वेरी वेल अगर ए इज द आपने कहना बोथ आर करेक्ट रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ रीजन ओ सॉरी एजर्शन फिर होती है ए फिर होता है बोथ आर करेक्ट रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एजर्शन वो होती है बी फिर वहां लिखा आएगा एजर्शन इज फॉल्स बट रीजन इज ट्रू फिर होएगा assertion is true reason is false ऐसे होएंगे आप देख लेना अभी आप बताओ क्या reason is the correct explanation of assertion है इसमें no तो it means B option आएगी है ना next अब ध्यान से next सुनो match match है Yes. Information technology, police, education, defense. मैं पहले इधर बोल रही हूँ अब आप सुनो You have to match them with the list. Concurrent list, union list, state list, residuary powers. अब एक मिनट इसमें से सबसे पहले union list का ढूंढना मैं बोलती हूँ Education, police and defense. डिफेंस यूनियन लिस्ट हो गया डिफेंस चला गया उधर अब आप बताओ स्टेट लिस्ट ध्यान से सुनना पुलिस एजुकेशन एंड आईटी पुलिस अब आप बताना कॉन्करेंट लिस्ट कॉन्करेंट में आप बताओगे ध्यान से सुनो एजुकेशन अब बचा आपके पास एजुकेशन एंड आईटी एजुकेशन इट मीन्स फर्स्ट का फोर्थ सेकेंड का थर्ड स्टेट लिस्ट थर्ड का वन एजुकेशन कॉन्करेंट लिस्ट अब आपके पास एक बचा दैट इज आई टी रेजिडरी पावर तो ऐसे मैच करोगे गलत नहीं होएगा नेक्स्ट नेक्स्ट इज ये उसका ज्योग्राफी आइडेंटिफाई द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ऑफ द इंडियन गवर्नमेंट विद द हेल्प ऑफ द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन नो लिसन केयरफुली पावर शेयर्ड बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट टू लोकल गवर्नमेंट ध्यान से सुनते जाओ इट इज कॉल्ड एज द थर्ड टायर ऑफ द गवर्नमेंट The state government are required to share some of the powers and revenues with them. ये कौन सी वाली गवर्नमेंट होगी आप मुझे बताना फेडरल है यूनिटरी है डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है कि यूनिटरी सिस्टम है वेरी गुड डिसेंट्रलाइज्ड क्योंकि डिसेंट्रलाइज्ड में हम क्या कहते हैं सम ऑफ द पावर्स ऑफ सेंट्रल एंड स्टेट आर गिवन टू लोकल गवर्नमेंट तो वही तो वो बता रहे हैं तो डिसेंट्रलाइज्ड है नेक्स्ट Constitute, identify the correct statement about the theory of federalism of the Indian Constitution. ध्यान से सुनो Federalism को लेके आपने बताना है First, Constitution declared India as a union state. क्या हुआ union state? India is a union state. Next, Sharing of power between union government and the state government is the basic to the structure of the constitution. It is easy to make changes to this power sharing arrangement. Powers mein changes karna easy process hai. Is it easy? Parliament can
on its own change parliament, the parliament can on its own change this arrangement. क्या पार्लियामेंट अकेली इसको अरेंजमेंट को चेंज कर सकती है? बताओ, ऑप्शंस हैं 1 और 2, ठीक, फिर है 2nd और 3rd, 1st और 3, 2nd और 4th. मैं एक बार फिर बोलती हूँ क्योंकि ये क्लियर नहीं हुआ होगा. आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट अबाउट द थ्योरी ऑफ फेडरलिज्म इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. बताओ, कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर्ड इंडिया एज अ यूनियन ऑफ द स्टेट्स. यूनियन ऑफ द स्टेट्स क्यों? आप अपने आप बताओ कि डिफरेंट स्टेट्स जो हैं, दे आर अंडर द कंट्रोल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट. शेयरिंग ऑफ पावर बिटवीन यूनियन गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट, करेक्ट ना? पावर शेयर्ड है ना फेडरलिज्म में? पावर शेयर है कि नहीं सेंट्रल एंड स्टेट में? तो विच ऑप्शन इज, दोनों ही तो करेक्ट है, 1st और 2nd. कॉन्स्टिट्यूशन declares India as union of the states. Overall तो center है ना, उसके अंदर है सारी states. Union of the states है 1st और 2nd. तो ये तो नहीं है constitution में changes कर सकते हैं, parliament अकेले कर सकते हैं. It means दोनों ही गलत है फिर तो. Two statements are given in the question below as assertion and reason. Listen carefully. ये geography है, sorry. जियोग्राफी. नेक्स्ट इज हाँ जी, ये हिस्ट्री आ गई. सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है. मैं ऐसे ही आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, देखना आपको आते हैं. द इम्पैक्ट ऑफ literary contribution of Grimm brothers was widespread. Identify the best suitable option depicting the same from the following. Listen carefully. Development of cities and towns, setting up of new political parties, promotion of ethnic belonging, इमर्जेंस ऑफ सोशलिस्ट आइडियोलॉजी. तो इसमें है प्रमोशन ऑफ एथनिक बिलोंगिंग. ये पैराग्राफ नहीं मैंने पढ़ा. नेक्स्ट इज फिल इन द ब्लैंक्स. वर्क ऑफ ग्रिम ब्रदर्स इन्फ्लुएंस एंड इंस्पायर्ड द पीपल टू कलेक्ट टेल्स. दे बिलीव्ड इन द स्पिरिट ऑफ डैश एंड कंसीडर्ड इट असेंशियल फॉर द रिफ्लेक्शन ऑफ द नेशनल आइडेंटिटी. अब आप बताओगे कंजर्वेटिज्म, कल्चरलिज्म, एक्सट्रीमिज्म, लिबरलिज्म. कल्चर को प्रमोट किया था ना, तो क्या आएगा? कल्चरलिज्म, बिकॉज दे कलेक्टेड फोक टेल्स, फेयरी टेल्स, भूल गए, एंड पब्लिश 33 वॉल्यूम डिक्शनरी इन जर्मन लैंग्वेज. तो क्या आएगा? कल्चरलिज्म. वाई the foreign domination was considered a threat to nation building. Select the best option. अब ध्यान से सुनो इसको. Exploitation of natural resources, erosion of native values and ethos, violence and mass killing of people, spread of new disease in the country. या पैराग्राफ पढ़ोगे ना तो इसमें आपको काफी हिंट मिल जाएंगे. ठीक है, नेक्स्ट. असर्शन रीजन बोलती हूँ मैं. लिसन केयरफुली. द रिजिम्स ऑफ 1815 डिड नॉट टॉलरेट क्रिटिसिज्म एंड डिसेंट. कंजर्वेटिव रिजिम्स वर ऑटोक्रेटिक. बताओ, बोथ आर करेक्ट ना? तो आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ, क्योंकि वो थे क्या कंजर्वेटिव रिजम्स जो थे, वो क्या थे? ऑटोक्रेटिक ही थे, वो मनाकी को प्रेफर नहीं करते थे. तो आर इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ. नेक्स्ट, ये ज्योग्राफी आ गई. ये
यस मैप इज फ्रॉम मैप इज फ्रॉम ज्योग्राफी Thank you.